ओ हेलो, तो आ गए आप। मेरा नाम है एडीपी, आप लोग देखें रिव्यू और आज हम करने वाले हैं अनबॉक्सिंग मेरे ट्राइपॉड स्टैंड की, जिसका नाम है फोट्रॉन 450 स्टेडी। ये मैंने खरीदा था अमेजोन से और ये मेरे को पड़ा था 1080 रुपीज़ का। जो प्राइस है दोस्तों वो वैरी कर सकता है अप टू 1100 या 1150 एट मैक्स, लेकिन ये 900 का भी पड़ सकता है। सो आपका लक है। जो लिंक है दोस्तों वो डिस्क्रिप्शन में गिवन है, आप वहाँ से जाके खरीद सकते हैं अगर आपको कोई भी ट्राइपॉड स्टैंड चाहिए होगा। मैंने इसको अच्छे से टेस्ट किया हुआ है दोस्तों और ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। सबसे अच्छी बात, ये हल्का बिल्कुल नहीं है। और दोस्तों ये मेरे पास है लगभग 2 से 3 हफ्ते से और मैंने इसको टेस्ट किया। ये जो वीडियो अभी बन रही है ये भी उसी ट्राइपॉड स्टैंड पे बन रही है। पहले मेरा फ़ोन कभी कभी गिर जाता था। तो मेरी रिकमेंडेशन है, अगर आप ट्राइपॉड स्टैंड में इन्वेस्ट करो तो प्लीज़ अच्छे ट्राइपॉड स्टैंड में इन्वेस्ट करो, क्योंकि अगर गलती से वो गिर गया आपका फ़ोन या संभाल नहीं पाया आपका फ़ोन जो ट्राइपॉड स्टैंड या हवा की वजह से गिर गया, अगर आप आउटडोर में कहीं शूट करो तो आपको जो फ़ोन है उस पर भारी नुकसान पड़ सकता है। तो दोस्तों प्लीज़ रिकमेंडेशन है कि थोड़ा स्टैंडर्ड वाला ट्राइपॉड स्टैंड लीजिए। और ये एक स्टैंडर्ड ट्राइपॉड स्टैंड है, सिम्पेक्स 333 भी है, लेकिन ये उससे बेटर है। तो मेरा रिकमेंडेशन ये है कि आप यही लीजिए। इसलिए नहीं बोल रहा हूँ क्योंकि ये मेरे पास है और मैंने इसका ही लिंक दे रखा है, ऐसा नहीं है, क्योंकि ये सही में स्ट्रॉन्ग है। मैंने इसको यूज़ किया। ये वीडियो आगे देखते रहिए, मैं इसमें बताऊंगा इसकी टोटल हाइट कितनी है या आप कह सकते हो मैक्सिमम हाइट कितनी है। सो दोस्तों बिना किसी देरी के चलिए गुरु करते हैं शुरू। दोस्तों ये है वो पैकेज जिसके अंदर आया है मेरा ट्राइपॉड स्टैंड। काफ़ी बड़ा पैकेज है दोस्तों और इसकी जो पैकेजिंग की गई वो काफ़ी अच्छी है। और दोस्तों इसमें लिखा हुआ है अमेज़ॉन प्राइम। जी हाँ, मैंने अमेज़ॉन प्राइम से मंगाया था। रेट पड़ा है मेरे को 1081 रुपीज़। जल्दी से इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं अंदर क्या है। एकदम फास्ट फॉरवर्ड में चलते हैं ताकि आपका भी टाइम बचे और मेरा भी टाइम बचे। दोस्तों बेसिकली ये है वो कार्डबोर्ड। इसकी भी अच्छी पैकेजिंग की गई है, हर चीज़ की पैकेजिंग बहुत अच्छी है। तो अमेज़ॉन ये बहुत अच्छे से करता है। तो देखते हैं अंदर क्या मिलता है। ये रहा दोस्तों हमारा मेन प्रोडक्ट। सॉरी मैंने उल्टा रख दिया। हाँ, तो ये रहे उसके स्पेसिफिकेशंस जो इम्पोर्टेंट हैं, आप देख पा रहे होगे। अब जल्दी से इसको भी खोलते हैं। मेन प्रोडक्ट क्या है उसको हमको देखना है। तो जल्दी से इसको भी अनबॉक्स करते हैं दोस्तों, एकदम फास्ट फॉरवर्ड में, जल्दी जल्दी। और दोस्तों इसके अंदर क्या है। हाँ, ये आ गया हमारा मेन प्रोडक्ट। ओके, एक बैग दिया गया है, कैरी बैग। इसकी क्वालिटी एकदम ही वाहियात है दोस्तों, एकदम थर्ड क्लास है। लेकिन भाई ये फ्री में है तो वी कैन नॉट जस्ट कंप्लेन अबाउट इट। काफ़ी ठीक है, स्टैंडर्ड तो बेकार है एकदम, लेकिन मतलब ठीक है, काम कर सकता है कभी 1-2 बार। ये रहा हमारा मेन प्रोडक्ट जिसकी हमको उम्मीद थी, ये वो है। अब देखते हैं ये अच्छा है कि नहीं। भारी तो है दोस्तों, काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। एल्यूमिनियम अच्छा है, अच्छे ग्रेड का एल्यूमिनियम यूज़ किया गया है, फालतू नहीं है, चीप मटेरियल नहीं है। और जल्दी से इसके ऊपर की पॉलीथीन हटाते हैं। यहाँ जी हाँ दोस्तों, आप देख पा रहे होगे लिखा हुआ है फोट्रॉन स्टेडी 450, इसका नाम है दोस्तों। और मैं आपको यहाँ इसको स्टैंड करके दिखा देता हूँ। इसके जो लेग्स हैं दोस्तों उसमें 2 लेवल है। ये उसका पैनिंग हेड है, इस पर आप अपना कैमरा अटैच कर सकते हैं तो और उसको पैन शॉट्स ले सकते हैं दोस्तों। ये रहा। अभी आप देख पा रहे होगे मैंने इसके लेग्स को एक्सटेंड कर दिया है, जिसकी वजह से ये 2 लेवल और एक्सटेंड हो जाता है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है। और हर एक लेवल पे एक लॉक गिवन है, जिसकी वजह से ये हिलेगा या डुलेगा नहीं। तो दोस्तों ये स्ट्रॉन्ग है, जिसकी वजह से हवा आएगी तो ये गिर नहीं जाएगा। हाँ, एक्सट्रीम तेज़ हवा आई तो शायद गिर जाए, बट मेरे साथ तो ऐसा कुछ नहीं हुआ। ये लॉक्स है दोस्तों, हर लेग पे लॉक गिवन है, सो दैट कि काफ़ी स्टेडी रहे, फर्म रहे। और लेग के जो नीचे दोस्तों ग्रिप भी दिया हुआ है, तो वो भी काफ़ी अच्छी चीज़ है दोस्तों। यह है पैनिंग हेड, आप देख पा रहे होगे। इस पर एक बबल भी दिया गया है, जिसकी वजह से आप मॉनिटर कर पाओ कि आपने जो कैमरा अटैच किया है इसके ऊपर हेड पे, वो सेंटर में है कि नहीं। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। और यहाँ पे दोस्तों फिट करने के लिए, लूज़ करने के लिए, टाइट करने के लिए यहाँ पे आपको दिए गए हैं कुछ चीज़ें, जिसकी वजह से आप पैनिंग को स्मूथ कर सकते हो काफ़ी। अभी मैं आपको करके दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, पैनिंग काफ़ी स्मूथ है। और ये ना ही सिर्फ ये साइडवेज जाती है, ऊपर नीचे भी होता है। और यहाँ पे मैं दूसरी चीज़ को अभी लूज़ कर रहा हूँ, सो दैट मैं इसको, एक लीवर होगा, उस लीवर की हेल्प के थ्रू मैं इसको और एक्सटेंड कर सकूँ। ये इसकी मैक्सिमम हाइट नहीं है दोस्तों। अभी मैं आपको करके दिखाता हूँ कि इसकी मैक्सिमम हाइट कैसी आप बढ़ा सकते हैं। और ये देख पा रहोगे कैसे मैं घुमा रहा हूँ। मैं और क्लियरली दिखाता हूँ। जैसे कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे दोस्तों, ऐसे आप इस लीवर को घुमाएंगे तो ये और ऊपर जा सकता है। तो ये इसकी मैक्सिमम हाइट है, जो कि है 4.5 फीट। दोस्तों तो ये थी फोट्रॉन 450 स्टेडी की अनबॉक्सिंग। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो दोस्तों अगर आपको ये ट्राइपॉड भी पसंद आया तो लिंक में जाके आप ये परचेस कर सकते हैं। अमेजोन पे सबसे सस्ते में अवेलेबल है और बाकी साइट्स पे जैसे फ्लिपकार्ट या स्नैपडील पे महंगा ही था जब मैंने चेक किया था। तो दोस्तों आप जाके लिंक के थ्रू बाय कर सकते हैं। अगर आपको ट्राइपॉड चाहिए तो मैं हाईली रिकमेंड करता हूँ। ये ट्राइपॉड काफ़ी अच्छा है, मैंने खुद टेस्ट किया हुआ है।
तो दोस्तों ये थी पूरी वीडियो। तो मैं आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, और दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों इसी के साथ मैं लेता हूँ अलविदा, सायोनारा, फिर मिलेंगे दोबारा।